भाई ये है ओला का F75 और ये है ओला का F65। 2025 शुरू हो चुका है मेरे दोस्तों। क्या ओला F65 ओला F75 को रिप्लेस कर देगा? तो भाई ये है ओला का F65 वायरलेस मैकेनिकल हॉट स्वैपेबल गास्केट स्ट्रक्चर पर बेस्ड कीबोर्ड, जस्ट लाइक ओला F75। बड़ा ही कॉम्पैक्ट साइज है। अगर आप लैपटॉप यूजर हो, बहुत ज़्यादा आपको पोर्टेबिलिटी चाहिए, इस कीबोर्ड की ना एक खास बात है, इसके यहाँ पर साइड में भी है ना हमें 2 लाइट की स्ट्रिप देखने को मिल जाती हैं। बता दो भाई 4000 mAh की बैटरी इस कीबोर्ड में भी दी गई है। वैसे यार मैं कंपनी से यहाँ पर थोड़ा सा निराश हूँ भाई। इन्होंने ना यहाँ पर जो फोल्डेबल लेग्स रहते हैं डुअल एलिवेशन वाले, वो हटा लिए भाई उन्होंने, जैसे कि उन्होंने ओला के F75 में दे रखे हैं। और ईपो मेकर फ्लेमिंगो स्विचेस वाला वेरिएंट है, तो लोरी वाला काम करता है। बड़ी सेटिस्फैक्टरी साउंड है भाई, लिटरली ये चीज़ है ना मैं ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं कर सकता।